हेलो दोस्तों, अभी मैं आया हूँ टॉप स्टेशन पे जो है मुन्नार से 32 किलोमीटर की दूरी पे। और ये एरिया जो है ये समुद्र तल से करीब 1700 मीटर हाइट पे है। और ये तमिलनाडु और केरला के बॉर्डर पे आता है। और ये यहाँ से आपको एक बहुत ही अच्छा वेस्टर्न घाट का व्यू आएगा। तो चलिए देखते हैं।